अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम करते हैं आपको हमारे चैनल पे। और आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को बताने वाला हूं कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ अपने वॉइस किस तरह कैप्चर कर सकते हो। जी हां, आपके मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो ऑलरेडी है। अगर आप ओप्पो A9 या ओप्पो S5 या कोई रियलमी सेट या ओप्पो का सेट अगर आप यूज़ करो तो आपके पास भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन है। तो यहाँ आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ वॉइस किस तरह कैप्चर कर सकते हो, तो आप लोगों को सबसे पहले आ जाना चाहिए सेटिंग में। तो फ्रेंड, सेटिंग पर आने के बाद आप लोगों को डाउन साइड जाना है। डाउन साइड में आप लोगों को जो ऑप्शन नज़र आएगा सिस्टम ऐप्स, तो सिस्टम ऐप्स वाले एप्लीकेशन आप लोगों को यहाँ जो नज़र आ रहा है ऑप्शन, तो आप लोग डाउन साइड में जाएंगे, आप लोगों को सिस्टम ऐप्स वाला ऑप्शन नज़र आ रहा है, तो आप लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहने वाले बेल आइकन बटन को भी ज़रूर दबाइए ताकि हमारे नए आने वाली वीडियोस आप दोस्तों तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ सिस्टम ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करने के बाद आप लोगों को डाउन साइड में आप लोगों को एक ऑप्शन नज़र आ रहा है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। तो आप लोग इसी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद ऊपर आप लोगों को जो एक ऑप्शन नज़र आ रहा है अलाउ साउंड रिकॉर्डिंग, तो अलाउ साउंड रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन को आप लोग इनेबल करेंगे। तो यहाँ आप लोगों के पास अभी डिसेबल है तो आप इसको इनेबल यहाँ से कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ मेरा वाला जो है ना इनेबल है, तो आप लोग इसको यहाँ से इनेबल कर दीजिए। आप लोगों के पास ये अभी डिसेबल है तो आप लोग इसको इनेबल कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ मेरा अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है तो यहाँ मैंने पहले इनेबल करके रखा है, तो यहाँ आप लोग भी अपने इसी ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एक नए वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।